وسلم على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله عزت و احترام کے لائق نمازی بھائی اور دوستوں بزرگوں اللہ رب العزت کا اللہ تعالیٰ مرتبہ شکر کے جس کی توفیق سے درس قرآن کی ان بابرکت گھڑیوں میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات تعلیم قرآن اور تبلیغ قرآن کے ان بابرکت لمحات کو ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے. ترتیب وار درس قرآن کا یہ تسلسل جو تقریباً 6 ماہ سے جاری ہے اور آج الحمدللہ ہم آیت نمبر 208 تک پہنچ چکے ہیں اور اس طرح دوسرے پارے کے تقریباً 8 رکوع جو ہے وہ انشاءاللہ مکمل ہو جائیں گے اور کل سے رکوع نمبر 9 کا پھر آغاز ہوگا. بڑا اہم اور ضروری عنوان آج کے درس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو ادخلوا داخل ہو جاؤ فسلم اسلام کے دائرے میں کافتن مکمل طور پر. اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ مکمل داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان اور شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو انہ لکم عدو مبین یہ تمہارا کھلا دشمن ہے. یہ آیت مبارکہ بطور خاص حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے تو یہ یہودی مذہب کے بہت بڑے عالم تھے یہودی مذہب اور ان کے ساتھ اور بھی کچھ صحابہ کرام کے جو یہودی مذہب سے اسلام میں داخل ہوئے. انہوں نے یہودی مذہب تو چھوڑ دیا اور بڑے کمال کے انداز سے چھوڑا. یہ عبداللہ بن سلام یہودیوں کے عالم تھے. ان کو یہودیوں نے 100 سوال تیار کر کے دیے تھے 100 سوال اور 100 سوال بنا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کہ جاؤ یہ 100 سوال مسلمانوں کے نبی سے کرو. جب وہ سوالوں کے جواب نہیں دیں گے تو ہم ماں باہر یہ پروپیگنڈا شروع کر دیں گے کہ یہ نبی سچا نہیں ہے اور اس کا کلمہ چھوڑ دو. عبداللہ بن سلام 100 سوالوں کی گٹھڑی لے کر مسجد نبوی میں حضور کی بارگاہ میں پہنچے. حضور صحابہ کو درس دے رہے تھے تعلیم دے رہے تھے. یہ پیچھے آ کے بیٹھ گئے اور آنے سے لے کر حضور کے بلانے تک بس حضور کے چہرے پہ نظر پڑی تو پھر دیکھتے ہی رہ گئے دیکھتے ہی رہ گئے. اور جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ عبداللہ بن سلام کافی دیر سے بیٹھا ہے تو آپ نے عبداللہ بن سلام کو بلایا اور آقا کریم نے پوچھا عبداللہ بن سلام بتاؤ خیریت ہے کیا کام ہے؟ تو عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ اے مسلمانوں کے نبی جو کام لے کے آیا تھا وہ تو بھول گیا جو کام لے کے آیا تھا وہ تو بھول گیا بس اب دیر نہ کرے مجھے کلمہ پڑھا کے آپ کے غلاموں میں شامل. وعدہ حضرت فرماتے ہیں نا
जब हुसन था उनका जलवा नुमा, अनवार का आलम क्या हुआ जब हुसन था उनका जलवा नुमा, यानी शरेआम था, जब हुसन था उनका जलवा नुमा, अनवार का आलम क्या होगा, हर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। अब्दुल्ला बिन सलाम कहते हैं कि जो काम लेके आया था वो तो भूल गया, बस मुझे कलमा पढ़ाए और मुझे अपने गुलामों में शामिल कर। हजूर ने कलमा पढ़ाया, अब्दुल्ला बिन सलाम मुसलमान हुए। जब ये मुसलमानों के बाहर निकले ना तो यहूदी हक्का बक्का रह गए। अगर यही काम करना था तो मीटिंग करने की क्या जरूरत थी, अगर यही काम करना था तो सवाल तैयार करने की क्या जरूरत थी। अब्दुल्ला बिन सलाम कहते हैं यार मेरा सर न खाओ और ये बातें मुझसे न पूछो, जिसको तकलीफ होती है वो जाए और अल्लाह के नबी से खुद जाकर पूछे। तो फिर जो भी चाहता है वो फिर खाली नहीं आता, अपना दिल भी मोहम्मद पे कुर्बान करके आता है, अपनी जान पे कुर्बान करके आता है। तो जब ये सहाबा बने ना, जब ये सहाबी बने दार इस्लाम में दाखिल हुए, तो मुसलमान होने के बाद यहूदी मजहब में हफ्ते के दिन की ताज़ीम की जाती थी, जिस तरह हम जुमे के दिन की ताज़ीम करते हैं, उसमें बराबर नमाज होती है, उसका को एहतराम बाकी दिनों की नस्बत ज्यादा है, उसमें उसर किया जाता है, नमाज पढ़ी जाती है, सफाई सुथराई वगैरह वगैरह, तो यहूदी मजहब में हफ्ते की ताज़ीम जो है वो आम थी। और इसी तरह यहूदी मजहब में ऊंट का गोश्त खाना मना था और यहूदी मजहब में ऊंटनी का दूध पीना मना था। अब अब्दुल्ला बिन सलाम और इनके साथ जो बाकी सहाबा बने, ये मुसलमान तो हो गए, मुसलमान होने के बाद ये हफ्ते के दिन की ताज़ीम भी करते थे, ऊंट का गोश्त भी नहीं खाते थे, ऊंटनी का दूध भी नहीं पीते थे, यानी मुसलमान भी हो गए, लेकिन फिर भी ये काम जो यहूदी मजहब में होते थे वो ये इस्लाम में रहते हुए भी कर रहे थे। तो अल्लाह ताला को इनका ये काम पसंद नहीं आया और अल्लाह ने बतौर खास उनके लिए हुक्म दिया कि जब नबी का कलमा पढ़ लिया तो फिर नबी के मुकम्मल गुलाम बन के रहो, ये नहीं है कि पिछले मजहब की भी तालीमात अपनाते रहो और मोहम्मद का कलमा भी पढ़ते रहो। ना ना फरमाया, ईमान वालों इस्लाम में आ गए हो तो आप फिर मुकम्मल तौर पर दायरे इस्लाम में दाखिल हो। इस्लाम को आधा तीतर और आधा बटेर मिजाज जो है वो पसंद नहीं है, ठीक है। इस्लाम कहता है कि जब कलमा पढ़ लिया तो जो ला इलाहा इल्लल्लाह के तहत जिम्मेदारी है उसको भी निभाओ और जो मोहम्मद रसूलुल्लाह के तहत जिम्मेदारी उसको भी निभाओ। अच्छा, यहाँ पर अब हमारे लिए जो बतौर खास सबक है वो ये है कि ऊंटनी का गोश्त खाना, ऊंट का गोश्त खाना या ना खाना, या ऊंटनी का दूध पीना या ना पीना, या हफ्ते के दिन की तज़ीम करना या ना करना, ये कोई मेजर इशू नहीं है, ये कोई बड़े मसले नहीं है। यानी मजहब इस्लाम में ऊंटनी का गोश्त जो है अगरचे हलाल है ऊंट का गोश्त, लेकिन शरीयत जबर नहीं करती कि बर्दाश्त नहीं तुमने खाना है। ऊंटनी का दूध जायज है लेकिन जबर नहीं है कि लाजमी ही पीना है, अगर किसी को पसंद नहीं है तो कोई गुनाह नहीं है। यानी इतना कोई बड़ा इशू नहीं है। आप अंदाजा करें कि इतनी सी बात भी अल्लाह और उसके रसूल को पसंद नहीं है कि कलमा हमारा पढ़े और तरफदारी उनके मजहब की करें। फरमाया ना ना, इस्लाम में आ गए तो पूरे तरह दाखिल हो जाओ। तो जब इतनी सी बात पे अल्लाह ताला ये नापसंदीदगी जाहिर करता है तो जो हमारे यहाँ खुशी रवी के मामलात में रवैये चल रहे हैं वो कैसे अल्लाह को पसंद हो। हमारे खुशियों के मामलात हैं तो उसमें भी हम जो है घर से निकलने तक वो निकाह होने तक मतलब दीन की धजियां उन्हें उड़ा के रख देते हैं। गमी के मामलात होते हैं तो अल्लाह रसूल की तालीम की बिल्कुल मतलब परवाह तक नहीं करते, अपनी मनमानी और अपनी ख्वाहिश और अपनी मतलब आरज़ुओं को सामने रखते हुए और रस्म और रिवाज को रखते हुए कि लोग क्या कहें, हमारी नाक नहीं रहते, हमारी जो है वो इज्जत का मसला है, हमारी फला बिरादरी का मसला है, कबीले का मसला है वगैरह वगैरह। तो ये चीजें हमारे यहाँ कितनी खतरनाक हद तक जो है वो बढ़ चुकी है कि
कि इन रस्मों के चक्कर में हमने जो है पूरी सोसाइटी को जकड़ के रख दिया थी? और हमारे यहां जो है वो फैसले बिरादरी की बिना पे होते हैं, इलाके की बिना पे होते हैं, ठीक है। मैं कुछ अर्सा ये बरकी, मेरी जो फर्स्ट जर्नी थी वो बरकी में थी, तो वहां पर जो के मकामी टीचर ज्यादा थे वो मुझे एक मरतबा बता रहे थे कि यहाँ पे जो म्यू बिरादरी है उनका रिवाज है कि वो जब बच्चे की शादी करते हैं तो वो कार देते हैं, यानी वो बिरादरी का रिवाज है। तो अब वो कार जो है वो लाजमी है कि भाई, नहीं तो जो है 1-5 देना लाजमी है। तो अब अगर कोई गरीब घर का बंदा है और आप अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता है तो फिर उसका क्या बनेगा? और अगर कोई नहीं देता तो बिरादरी की सतह पे उसके साथ वो ताने तंज और मतलब बातों में जो है उसको ऐसे जलील किया जाता है कि जैसे वो हमारी सोसाइटी का फर्द ही नहीं। तो इसी तरह हमारी खुशियां देख ले भाई, घर से निकलने से लेकर वो मौलवी साहब के पहुंचने तक ढोल ढमका है, डांस है, बैंड बाजे हैं, और जनाब हमारी किसी की क्या अपनी मैं बात करूं, हमारी बहनें हैं, हमारी बेटियां हैं गैर मर्दों के ऊपर फूल निचावर कर रही है, नंगे सर खड़ी है, बेपर्दा खड़ी है, ठीक है। तो ये मामला हम अपने बारे में भी थोड़ा गौर करें तो भी अल्लाह को क्या ये पसंद होगा? आज आके वहां पे शरीयत याद आ जाती है जब मौलवी साहब हक महर के पैसे पूछते हैं या अपनी फीस की बात करते हैं, दीन को बेचना लगा दिया। तो इसलिए ये थोड़ा मतलब है हमने जो है थोड़ा लिहाज करना है कि भाई अल्लाह ताला को ये मिजाज पसंद नहीं है कि आप सुबह जो है वो अल्लाह के हुजूर बस सर पर सजदा करो और शाम को जो है आप शैतान को जफिया डाल रहे हो। आप एक वक्त में जो है अल्लाह रसूल का नारा बुलंद करें और दूसरे वक्त में जो है वो शैतान के टाउट बनकर जिधर जिधर वो घुमाता जाए उधर घूमते जाए। फरमाया वला तत्तबि खुतवाति शैतान, शैतान के कदमों के निशानों पे भी नहीं जाना। खुतवा कहते हैं निशान को, यानी जहां पे शैतान ने कदम लगा लिए वहां पर भी नहीं जाना। वे कितनी अहम बात है, अल्लाह ताला कहते हैं शैतान के कदमों में भी तुमने नहीं जाना, और हम उसको ढूंढ ढूंढ के तलाश करते हैं कि कितने रह गए। आजकल हमारी यंग जनरेशन है वो ग्रुप बने हुए हैं, जत्थे बने हुए हैं, कोई मतलब है नशों पे लगा हुआ है, कोई जो है मतलब है कॉलेजों यूनिवर्सिटियों के गेटों पे खड़ा है, और कोई मतलब है मोबाइल की सूरत में जो है कहीं कहीं गुल खिला रहा है। तो ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि शैतान के कदमों की पैरवी ना करो, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। और ये बात कोई मौलवी साहब नहीं बता रहा, खुद अल्लाह फरमा रहा है कि ये तुम्हारा दुश्मन, यानी मेरी जाती बात होती मुमकिन है आपको पसंद होती ना होती, रिजेक्ट करते ना करते अलग मैटर। ये तो बराहे रास्त अल्लाह के कुरान की अल्लाह के कलाम की बात है कि शैतान कभी भी तुम्हें दोस्ती की तरफ नहीं लेके जाएगा, वो जब भी उसका बस चलेगा वो तुम्हारे साथ दुश्मनी करेगा कि तुम हिदायत के रास्ते से भटक जाओ, अल्लाह की रहमत से महरूम हो जाओ, और शैतान के रास्ते पे चलते हुए जो है तुम्हें वो मंजर दिखाएंगे जो अल्लाह ने उसके लिए बना के रखी है। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईमान में आ गए तो फिर पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। और इसी तरह फरमाया फैन सलतुम मिन बाद मा जाअतकुम अल बय्यिनात फअलमू अन्नल्लाहा अज़ीज़ुन हकीम, और अगर तुम्हें इन निशानियों के आने के बाद भी तुम्हें जो है कोई शक है कोई शुबा है, फरमाया जान लो अल्लाह ताला गालिब है। यह आयत मुबारक खास तौर पर इसलिए नाज़िल हुई कि वो जो उनके हीन थे मुशरिकीन थे जो काफिर थे वो जब अल्लाह के कलाम का इनकार करते नबी का इनकार करते तो वो कहते कि अगर हम इतने गलत हैं तो हम पर अज़ाब आ क्यों नहीं जाता? तो अल्लाह उनको फरमा रहे कि इतनी तुमने निशानियां देख ली और इन निशानियों के बाद जो है वो तुम्हें हिदायत नहीं मिल रही और तुम अल्लाह के अजाब के इंतजार में बैठे हो, तो तुम क्या समझते हो कि अल्लाह अजाब लाते हुए वो तुमसे पूछेगा? नहीं नहीं, अज़ीज़ुन हकीम, पल झपकने की देर में वो चाहे तो पूरी पूरी बस्ती को जो है वो मिलकर वेट करके रखे, पल झपकने की देर में वो चाहे तो शहर के शहर जो है वो बर्बाद करके रख दे। उसके सामने जो है ये नहीं है कि भाई अगर वो नाराज हो गया उसने अजाब देना चाह तो वो किसी से पूछ के करेगा, नहीं, बल्कि अल्लाह ताला मोहलत दे रहा है,
अल्लाह तुम्हें मौका दे रहा है कि तुमने निशानियां देख ली, सच्चाई को देख लिया, हकीकत को देख लिया। हकीकत को जानने के बावजूद अगर तुम गुमराही का रास्ता इख्तियार करते हो तो ये तुम्हारे लिए बदबख्ती का मामला होगा। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हम सबको भी बहसियत मुसलमान मुकम्मल तौर पर दार ईमान दार इस्लाम में दाखिल रहने की तौफीक अता फरमाए, और दीन के एतबार से हम जिस दर्जे पे भी हैं हर बंदे मोमिन कोशिश करे कि उससे भी आगे का सीखे, उससे भी मजीद सीखे। मैं रात भी एक जगह पे ये बात कर रहा था, अल्लाह ताला ने नमाज का जिक्र 700 मरतबा कुरान मजीद में फरमाया, लेकिन सीखने का जिक्र अल्लाह ने 720 मरतबा फरमाया। 720 मरतबा फरमाया कि सीखो, गौर करो, जानो, तदब्बुर करो, अकल इख्तियार करो, यानी सीखने का, तालीम का, गौर व फिक्र का अल्लाह ने 720 मरतबा हुक्म दिया है। तो अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला हमें ये जो 720 मरतबा का हुक्म है सीखने का, गौर करने का, समझने का, अल्लाह ताला इस पे अमल करके इन कुरान के अहकाम को दिल से दिमाग से समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।